अस्सलामुअलैकुम माय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज़ायक़ा विद सहर किचन। आज मैं काली किशमिश का कहवा बना रही हूँ। ये काली किशमिश है, ये खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। किसी भी किस्म की खांसी हो, इसके एक हफ़्ते के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाती है। ये मेरा ख़ुद आज़माया हुआ नुस्खा है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको बनाना नहायत ही आसान है। ये ड्राई फ्रूट की शॉप से आसानी से परचेज़ की जा सकती है। वेदर चेंजेस की वजह से सभी को फ्लू हो रहा है और खांसी हो रही है, तो आप लोग इसका इस्तेमाल कीजिए। ये देखिए, मैंने 12 से 15 दाने किशमिश के लिए हैं और मैंने इनको वॉश कर लिया है। अब मैं 1 कप पानी लूँगी। मैं 1 कप बना रही हूँ, इसलिए मैंने 1 कप पानी लिया है। किशमिश के दाने इसमें मैं डाल रही हूँ। इसे मैं 8 घंटे के लिए भिगो कर रख दूँगी। देखिए, 8 घंटे हो चुके हैं और किशमिश का कलर चेंज हो गया है। यहाँ पे मैंने सॉस पैन लिया है, इसमें हम ये ऐड कर रहे हैं। फ्लेम ऑन कर दिया है। इसको लो फ्लेम पे हमें इतना पकाना है कि ये हाफ़ कप रह जाए और ये हमारा ज़बरदस्त सा काली किशमिश का कहवा रेडी है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इसकी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अगर आप लोगों को मेरी ये होम रेमेडी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ये टिप बहुत ही यूज़फुल रहेगी। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।